अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये देखो आज की टॉपिक है ये स्नो। देखो ये स्नो कितनी तेज़ी से पड़नी शुरू हुई है कनाडा में, टोरंटो में बहुत बिग स्टॉर्म आ रहा है। ये देखें, आ वाह। अभी ये स्टार्ट हुई है और ये चलेगी सारा दिन। देखे रोड कितने सुनसान है। रात के 3:05 हो गए। ये बहुत बड़ा स्नो स्टॉर्म है जो अभी आया है, अभी ये स्टार्ट हुआ है। कैसे जैसे रुई उड़ रही है, जैसे रुई उड़ रही है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाएं क्योंकि आपको आने वाली वीडियो मिल सके। ओके, अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू।